गिलोय हरड़ के दोनों के मिश्रण से एक ऐसी दिव्य औषधि अमृत जैसे तैयार करने होंगे। हम आप लोगों को ऐसी दिव्य महाऔषधि के निर्माण करेंगे। मैं वैद्य लखनलाल आप लोगों को उस औषधि के मिश्रण के बारे से बताने जा रहे हैं। स्वस्थाय वर्धक ज्ञान चैनल के द्वारा आप लोगों को इस वीडियो को लगातार आप बने रहे, सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर कीजिए। आगे हम चलते हैं। यह एक ऐसी दिव्य महाऔषधि हरड़ कहते हैं। इसका उपयोग तो आप लोग बहुत ही चमत्कारी सिद्ध माने गए हैं। आप लोगों को इसके बताएंगे। ये गुड़ची, गिलोय, अमृता इसके नाम से जाने जाते हैं। या हमारे आयुर्वेद में बहुत ही ऐसी दिव्य औषधि वात पित्त कफ को तीनों को शमन करने वाले गिलोय और हरड़ दोनों के मिश्रण से ऐसी दिव्य अमृत जैसे महाऔषधि का निर्माण करेंगे। इसका उपयोग कर अपने होने वाले रोग को आप जड़ से ठीक कर सकते हैं। ये जितने भी बुखार हैं उसके लिए भी बहुत ही उत्तम महाऔषधि है। या इन्फेक्शन, लीवर, किडनी, पेशाब में जलन, बवासीर, बड़ी आंत, छोटी आंत, आमाशय, ये सब के लिए बहुत ही दिव्य औषधि माने गए हैं। इसका उपयोग आप आयुर्वेद के हिसाब से और हमने जो इसका अनुभव पाया है उसके हिसाब से आप लोगों को बताने जा रहे हैं। इस औषधि का आप बहुत ही सिद्ध निर्माण कर अपने खुद के घर पर आप स्वयं इसका इलाज कर सकते हैं। यह बहुत ही आसपास में मिल जाते हैं। आपके घर के या किसी बाग बगीचे में इसका गिलोय का इसका पौधा है। और हरड़ का आपको अगर न मिले तो दुकान अर्थात आयुर्वेद औषधि दुकान से आप ले सकते हैं। इसका आप उपयोग करें और अपने होने वाले लीवर की परेशानी है, पीलिया के लिए बहुत ही अमृत की जैसे काम करने वाले दिव्य इसका माला बनाए जाते हैं। छोटे बाप कर सकते हैं। इसी का नाम अमृता है। आप लोगों को इसकी गुण बता रहे हैं। आप लोग इसका यूज जरूर कीजिए। यह एक दिव्य गिलोय गुड़ची अमृता इसका नाम है। ये भाव प्रकाश में बहुत ही अति रह गए हैं। इसका आप हर्रा के बारे से भी भाव प्रकाश में बहुत ही अति ही उत्तम इसका औषधि गुण बताए गए हैं। यह बहुत ही दिव्य दोनों के मिश्रण से चमत्कारी सिद्ध माने गए हैं। हमारे फेफड़े में किसी प्रकार से इन्फेक्शन हो गया है, खांसी हो गया है, सांस रोग हो गया है, पेट में, लीवर में अगर किसी कारण से अगर लीवर में या पीलिया के लिए अमृतसर से वरदान माने गए हैं। या बहुत ही गिलोय और हरड़ बहुत ही चमत्कारी दिव्य औषधि है। आप लीवर के लिए और पीलिया के लिए तो बहुत ही बेस्ट औषधि है। इसको अमृत है तो अमृत जैसे ही काम करते हैं। इसको आप खा सकते हैं और गले में माले के जैसे आप देखिए छोटे छोटे ऐसे टुकड़े बनाकर आप इसे माला धागा में भिरोकर अपने गले में ऐसे इसको धारण कर लीजिए। और इसको औषधि के रूप में आप इसे दोनों के मिश्रण से आप खाएंगे तो देखेंगे कि पीलिया एकदम से बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। कितनों ही पुराने पीलिया हैं, इसे बहुत ही चमत्कारी सिद्ध माने गए हैं। इसकी माला और इसकी औषधि गुण दोनों को आप लेंगे तो इसका बहुत ही चमत्कारी सिद्ध माने गए हैं। आपके पाचक क्रिया में अगर किसी कारण से गड़बड़ है, बड़ी अंत में इन्फेक्शन है, छोटी अंत में इन्फेक्शन है, पेशाब में जलन है, आपकी बवासीर हो रहा है, आपकी खूनी बवासीर है, बादी बवासीर है, आपकी कब्ज बना है, उसके लिए दिव्य औषधि माने गए हैं। ये बुखार के लिए तो और ही अति उत्तम माने गए हैं। इसका उपयोग आप जरूर कीजिए। अब हम इसके डोज के बारे से बताने जा रहे हैं।
ये छोटे बच्चे से लेके पूरे उम्र तक के आप इसे खिला सकते हैं। अगर पीलिया है तो पहिरा सकते हैं, माला की जैसे आप इसका धारण करा सकते हैं। बहुत ही दिव्य इसे माला बनाकर आप छोटे बच्चे को भी आप इसे धारण कर अपने जो लीवर में जो पीलिया हुआ है, इन्फेक्शन हुआ है, खून में किसी कारण से गड़बड़ी है, उसको आप बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। इसका अनुपात आप लोगों को बताने जा रहे हैं। जैसे आप इसका 10 ग्राम आप गिलोय लेंगे, हरट 2 ग्राम हरट लेंगे, दोनों को एक में इसे चूर्ण आप बनाने चाहते हैं तो चूर्ण बना सकते हैं, इसका काढ़ा बनाना चाहते हैं तो काढ़ा बना लीजिए और इसका उपयोग कर आप अपना जो रोग है, आपके जो शरीर में तकलीफ है या आपके परिवार में किसी प्रकार की कोई की तकलीफ है, उसे बिल्कुल आप इसे ठीक हो सकते हैं। इसका उपयोग आप ज़रूर कीजिए। इसे 10 ग्राम और इसे 2 ग्राम लेकर आप इसे काढ़ा बना लीजिए। 100 ग्राम पानी में लेकर आप उसे अच्छे से हल्के आंच में पकाइए और शेष आधा रह जाए उसे छान कर आप सुबह शाम खाली पेट में अगर लेंगे या खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। इसे आपके पीलिया, आपके बुखार, आपके इन्फेक्शन, किसी प्रकार की आपके रोग हैं, उसे बिल्कुल ठीक कर देते हैं। एक दिव्य महाऔषधि है। अगर आप इसे चूर्ण बनाना चाहते हैं तो इसे छोटे-छोटे टुकड़े कर इसे सुखो लीजिए। सुखोकर आप इसका चूर्ण बना लीजिए और इसका 3 ग्राम गिलोय गुड़ची का लीजिए और 1 ग्राम इसका चूर्ण लीजिए। हर्रा का दोनों को आप एक में लेकर आप 3 ग्राम के हिसाब से आप लेंगे तो आपके जो शरीर में होने वाले तकलीफ है, इसे आप ठीक कर सकते हैं। इसका डोज चूर्ण के रूप में 3 ग्राम से आप 5 ग्राम तक ले सकते हैं। 3 ग्राम गिलोय का लीजिए, 2 ग्राम हरड़ का लीजिए चूर्ण। आप अपनी पाचक संस्था के हिसाब से आप इसका यूज करेंगे। अगर छोटे बच्चे को ले रहे हैं तो आप इसे आधा ग्राम से 1 ग्राम तक आप दे सकते हैं। एकदम से छोटे बच्चे हैं तो आप इसका रस निकाल कर आप डाब के रूप में 5-10 बूंद इसको पिला सकते हैं। इसका यूज छोटे बच्चे से लेकर पूरे उम्र तक के किए जाते हैं। इसका उपयोग कर अपने होने वाले पेट में अगर किसी कारण से इन्फेक्शन है, उसको आप इसका यूज कर अपने शरीर रोग प्रतिरोग क्षमता को बढ़ाने वाले गुड़ची और हरड़ दोनों के मिश्रण से होने वाले वात, पित्त, कफ तीनों दोष को शमन करने वाले दिव्य औषधि, क्योंकि गिलोय तीनों दोष को शमन करते हैं, हरड़ तीनों दोष को शमन करते हैं। इसका उपयोग आयुर्वेद में अति ही उल्लेख बताए गए हैं। आप लोगों को हम इसके अलग-अलग बारे से बता चुके हैं। आप इसके दोनों के मिश्रण से इसका औषधि के गुण बताए हैं। आप इसका यूज कीजिए और होने वाले अपने शरीर की अनेकों प्रकार की रोग हैं, उसे ठीक कीजिए। अगर आपको बवासीर है तो बवासीर को आप इसका हरड़ का अच्छे से सूखी हरड़ या गीली हरड़ है तो भी घिस कर आप पत्थर में घिस कर थोड़ा-सा पानी मिलाकर आप जिस जगह अर्श बवासीर है, उस जगह इसका लेप करेंगे तो धीरे-धीरे अर्श बवासीर सूख जाते हैं। इसका एक चमत्कारी दिव्य गुण हमने पाया है और इसका बहुत ही ऐसे बवासीर अर्श वाले को इसका इलाज कराया है, जिसे 100% बिल्कुल बवासीर ठीक हो गया है। अर्श बवासीर के लिए बहुत ही इसका जो लेप है, चमत्कारी दिव्य औषधि माने गए हैं। इसका उपयोग कर अपने होने वाले अनेकों प्रकार की जो बीमारी है, जो रोग है, उसे आप ठीक कर सकते हैं। इसका आप उपयोग कीजिए और होने वाले जितने भी समस्या है आपके परिवार की, आपके बच्चे की, उसे बिल्कुल ठीक हो जाएँगे, क्योंकि ये बहुत ही चमत्कारी और मेरा जो अनुभव है उसको आपको बताया है और जो ग्रंथों में जो बताए गए हैं उसके हिसाब से हमने आप लोगों को बताए हैं। ये आप इसका यूज कीजिए और सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।